ये अलगा सर वो बिल्डिंग सर किसी को बोला तो ट्रैक्टर में मांगा तो बोलता मैं यहाँ पेट्रोल पंप में हूँ, मैं नहीं जानता बोल के बाद में ठीक है सर शटरिंग वाला फॉर्म भी चाहिए। इसका ये भी लोकल मिलता है, लाख भी लोकल मिलता है ना, नहीं हो पाता सही। ट्यूब लगा दे, क्या ट्यूब रहेगा जाम रहेगा। राहुल क्या इसको मारो ना। अरे रुको यार,
क्या लिख के डालूं? क्या लिख के डालूं यार? क्या लिख के डालूं बताओ ना। दिखा दो पूरा तालाब बना है, प्रॉब्लम से नाली वाली बना दी है और पानी निकल रहा है। आज काम हम नहीं होगा। लिख देता हूँ वाटरिंग डाउन लाइन साइड। हाँ, आज काम हम नहीं होगा। हम लोग कल पानी निकालने में पूरा लगता है, खत्म हो जाएगा। इतना सारा पूरा पानी निकलेगा तब काम नहीं होगा।